ये टेम्परेचर मीटर है। हाँ, इधर आ रहा है सही? क्यों हंस रहे सर? ये हमारा टेम्परेचर मीटर होता है। हाँ। उसका सेंसर होता है। हाँ। जहाँ पे ये सेंसर रखेंगे ना, हाँ। वहाँ का टेम्परेचर ये शो करेगा। अच्छा। अगर इसमें आग पे रख लूँगा, हाँ। आग की वजह से जो आँच आती है, हाँ। हीटर के ऊपर रखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग टेम्परेचर। अभी मेरा ये ऑफ है, जब हम ऑन करेंगे तो ये 14.5 मतलब 14.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हमारे इस वातावरण का है। मतलब बाहर का टेम्परेचर हाँ। हमारा हाँ। 14.6 डिग्री सेल्सियस है। हाँ। अगर हम फ़ारेनहाइट में जिसमें बुखार चेक करते हैं, हाँ। फ़ारेनहाइट में भी देख सकते हैं, हाँ। डिग्री की जगह F लिखा हुआ आ जाएगा। हाँ। तो 58.2 हाँ। डिग्री फ़ारेनहाइट, इतना टेम्परेचर हमारे बाहर का है हाँ। ये फ़ारेनहाइट में। और बुखार जैसे हम लोग ह्यूमन बॉडी के लिए ही ये टेम्परेचर यूज़ करते हैं, वैसे हम AC के लिए डिग्री सेल्सियस में यूज़ करते हैं। तो ये बुखार में मान लीजिए मेरे को बुखार आया, ये मेरा नीचे या इसका रख के टेम्परेचर देख सकता है? बिल्कुल। अभी ऐसे देख सकता है? हाँ, इसमें देखो कितना गर्म। टेम्परेचर में जाएगी सी डिग्री में देखो सर। अच्छा 21 डिग्री से आपका बॉडी में। ओके मेरा फ़ारेनहाइट में डिग्री सेल्सियस। ओके सर, इसके पास आग जो लगा मतलब थोड़ा ज़्यादा दिखाएगा। हाँ, एक बार कुछ चला के देखो यार। ठीक है, आपको बॉडी का वैसे मैंने ये देखे थे लाइटर है या वाह भाई, ये काम का बंदा यार। करो अभी हमारा 18 डिग्री यहाँ पे, क्योंकि ये मुंह में मैंने लगाया था ना, ओके। इसलिए इतना टेम्परेचर शो कर रहा है। ओके 17 डिग्री हो गया। 21 हो गया ना, 21 हो गया, 29 हो गया, 36 हो गया। ठीक है, ओके जितना बाहर का टेम्परेचर होगा ना, ओके। उतना। अगर यहाँ का 45 डिग्री टेम्परेचर है तो ये 45 पे पहुँच जाए, 49 डिग्री 47 डिग्री पहुँच गया। ओके, ओके। इसको मैंने गर्म कर दिया, ओके तो इसके अकॉर्डिंग ही टेम्परेचर शो कर रहा है। ओके सर। तो जितना टेम्परेचर है उतना शो करेगा। ग्रिल अगर हमारा 16 डिग्री शो कर रहा है, तो ओके। हम ग्रिल के सामने करेंगे तो ये 16 डिग्री ही शो करेगा। अच्छा, तो लेकिन हमारा कोई AC में चाहिए 10 से 12। 10 से 12 चाहिए। अगर हाँ। 10 से 12 हमारी ग्रिल आ रही है, हमारा हाँ, AC बिल्कुल सही है। वर्किंग कंडीशन में, Working- कोई भी कमी नहीं है। कोई कस्टमर अगर होता है, वो भी कुछ नहीं कर सकता है। ब्रांच हेड ऑफिस से भी कंपनी का बंदा कोई आता है चेक करने के लिए, वो भी कुछ नहीं कर सकता। वो सिर्फ रिपोर्ट बनाएगा और इस सेट को ओके बताएगा। ओके रिकॉर्ड उसका आगे सबमिट कर देगा। तो इसके लिए होता है, हम इसको यहाँ से शो करते हैं। यहाँ पे जब कंपनी ऐसे फ़ोटो मांगती है तो उसका जहाँ पे मॉडल सीरियल का फोटो स्टिकर है वहाँ पे रखेंगे और फ़ोटो खींच लेंगे कि हमारा इतने डिग्री इस मॉडल पे, ये मॉडल है AC का, ये इतना शो कर रहा है। और ये फ़ोटो जो कॉल क्लोज करता है, जो शिपिंग करता है, मतलब हमारे यहाँ पे सर्विस सेंटर में सिस्टम पे बैठे हुए होते हैं जो हमारे सुपरवाइजर या TL कुछ भी बोलो, तो वो इसके साथ में फ़ोटो अटैच करेंगे और वो कॉल क्लोज कर देंगे। जब कभी इस तरीके की कस्टमर प्रॉब्लम शो करेगा तो वो हम खोल के दोबारा उस फोटो को देख सकते हैं कि नहीं हमारा AC वर्किंग कंडीशन में है। तो ये इसका प्रोसेस है। और ये मैं टेम्परेचर, ये तो सब लोग यूज़ करते हैं बाहर का टेम्परेचर चेक करने के लिए, बुखार वुखार जो चीज़ें चेक करना। कितना का होगा, कितना रुपया का होगा? हाँ 150 रुपये। 150। 150 का मतलब 150 है ना? वैसे 100 रुपये का भी है, लेकिन उसमें ऑन ऑफ का बटन नहीं है। ओके। अभी टेम्परेचर कितना है? अभी तो यहाँ 14 डिग्री। टेम्परेचर अभी दिल्ली में 14 डिग्री। आपके यहाँ पे तो हमारे अंदर 35 प्लस ही होगा। हाँ 35 अभी? हाँ, अभी 35 तो गर्मी है। गर्मी